Hello students. So our today's topic is parallel plate capacitor. Now before starting with the parallel plate capacitor, let us discuss what we were discussing on the in the last video, that the capacitance C is given by the formula Q upon V, where Q is the charge and V is the potential. Now, in the last video, we were discussing about whether the capacitance depends on the charge or not. So clearly, the capacitance does not depend on the charge, even though it looks from the formula. Because here, the potential V, that also depends on the charge. And so, the charge and charge will get cancelled. And so, finally, what we get is that the capacitance does not depend on the charge. Then the question is, on what factor does it depend upon? It depends upon the geometry of the capacitor. So it depends on the geometry. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि उसके length, breadth, height, sphere, and radius, and those things. So let us try to find out the capacitance of a sphere. Let us say we have a sphere जिसका radius है capital R. और उसके ऊपर मैंने चार्ज रखा है Q. So according to our formula which we have, C is equals to Q upon V. Q तो हमारे पास है ही. The question is of V. V क्या है? तो बता सकते हैं कि we know the capacitance of a sphere. So as you know, क्या अगर एक sphere के ऊपर अगर हम कोई चार्ज रखते हैं, तो it behaves as if it is concentrated at the center. और वो point चार्ज की तरह सेंटर में जो है उसकी तरह बिहेव करेगा. एंड सो वी नो व्हाट इज द कैपेसिटेंस फॉर द पॉइंट चार्ज, दैट इज के क्यू बाय आर. इसलिए स्फीयर के ऊपर टॉकिंग अबाउट द पोटेंशियल, स्फीयर के ऊपर जो पोटेंशियल है वो भी होगा के क्यू बाय आर. एंड सो नाउ पुटिंग दिस इन दिस फार्मूला व्हाट वी गेट इज से इज इक्वल्स टू क्यू बाय के क्यू बाय आर. So this Q gets cancelled and R goes up. So it is R by K, and you know K is 1 upon 4 pi epsilon naught. So what we get is, if we write K as 1 upon 4 pi epsilon naught, so we have 4 pi epsilon naught into R. This is the formula for the capacitance of the sphere. And so you can clearly notice over here that the capacitance does not depend on the charge, but it is depending upon the geometry, that is the radius over here. Okay, this is the capacitance for the sphere. Now, then let us start with the parallel plate capacitor. Okay, suppose हमारे पास दो प्लेट्स हैं, मेटल प्लेट्स, एंड बोथ दिस प्लेट्स आर चार्ज. एक पे है चार्ज क्यू और कैपिटल क्यू, और एक पे है माइनस क्यू. दिस प्लेट इज हैविंग अ सरफेस चार्ज डेंसिटी सिग्मा, एंड देन क्लियरली दिस प्लेट इज हैविंग अ सरफेस चार्ज डेंसिटी माइनस सिग्मा. तो हमें इस पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस ढूंढना है. I will stick to the basic formula which we already have, and that is C is equals to Q upon V. इसकी मदद से हम लोग find करेंगे. Now यहाँ पर Q क्या है? तो you know the surface charge density sigma दिया हुआ है, so we can say that sigma is equals to Q upon A, and so Q is equals to sigma times A. एक चीज तो हमें मिल गई, Q is equals to sigma into A. अब हम बात करते हैं पोटेंशियल V की.
कि अगर हम इन दो प्लेट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस वी फाइंड करते हैं तो विल बी एबल टू फाइंड आउट दी कैपेसिटेंस. नाउ हाउ टू फाइंड आउट दी पोटेंशियल डिफरेंस वी. इफ यू रिमेम्बर हमने इलेक्ट्रिक फील्ड और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के बीच में रिलेशन किया था ई इज इक्वल्स टू माइनस डी वी बाई डी एल. और उस वक्त मैंने बताया था कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है then we can simply write E is equals to V by L. Now, L की जगह हम D लिख सकते हैं. Let us say that the distance between the two plates is D and the area of each plate is A. And so according to what we know is the electric field यहाँ से जो निकलेगी इस प्लेट से क्योंकि पॉजिटिव चार्ज है यहाँ से निकलेगी और नेगेटिव प्लेट की तरफ जाएगी. सो द इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी लाइक दिस. दिस वे नाउ एज द डिस्टेंस बिटवीन द टू प्लेट्स इज क्वाइट स्मॉल डी जनरली बहुत छोटा होता है क्योंकि डिस्टेंस बहुत छोटा है इसलिए यू कैन अज्यूम दैट द इलेक्ट्रिक फील्ड आर ऑलमोस्ट the electric field is almost uniform or kyunki ye uniform electric field hai so we can directly use the formula E is equals to V upon D. to pehle hame V find karne ke liye E dhoondna padega. so we know now that V is equals to E into D. to V is equals to E into D ke liye pehle hame E dhoondna padega. to let us try to find out E. to ye wapas se do plates bana deta hu main. यहाँ पर सरफेस एनर्जी सिग्मा है यहाँ पर माइनस सिग्मा है. तो इस प्लेट की वजह से यानी कि जो पहली प्लेट पॉजिटिवली चार्ज प्लेट है इसकी वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में जा रही है इट विल बी इक्वल टू सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन नॉट. ये आप लोगों को पता है क्योंकि चैप्टर नंबर 1 में किया हुआ है. और ये दूसरी प्लेट की वजह से जो इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा हो रही है दैट इज अगेन गोइंग टुवर्ड्स द राइट डायरेक्शन और उसकी वैल्यू है लेट अस कॉल इट E2 इज इक्वल टू सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन नॉट क्योंकि नेगेटिवली चार्ज प्लेट है इसलिए इलेक्ट्रिक फील्ड उसकी तरफ जाएगी. नाउ टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड अगर हम बीच में ढूंढने जाए सो दैट विल बी द सम टोटल ऑफ E1 एंड E2. सो टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड जो हमें यहां पे नजर आ रही है वो है सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन नॉट प्लस सिग्मा बाय 2 एप्सिलॉन नॉट. एंड सो व्हाट वी गेट इज the total electric field is sigma divided by epsilon 0. This is the E field. Now we will use this E over here. So we will get V is equals to E into D. V is equals to sigma by epsilon 0 into D. So we have V also got it. And we have Q also. So we will simply put it in the formula C is equals to Q upon V. So what we get is C is equals to Q upon V. Q की जगह हम लिखेंगे sigma into A और V की जगह लिखेंगे sigma into D upon epsilon naught. Sigma sigma will get cancelled. Epsilon naught ऊपर आ जाएगा तो हमें मिलेगा C is epsilon naught A by D. So with this हमें मिल जाता है capacitance of a parallel plate capacitor. And it is very interesting to note over here कि capacitance वापस से किसी depend upon the geometry, depend upon the area of the plate, it depend upon the distance between the two plates, पर वो charge पर depend नहीं करता है. And other thing which you see over here is that the capacitance is directly dependent on the area, whereas it is inversely dependent upon the distance between the two plates. यानी अगर दो प्लेट के बीच का डिस्टेंस बढ़ा दिया जाए तो कैपेसिटेंस कम हो जाएगा पर अगर एरिया बढ़ा दी जाए तो कैपेसिटेंस बढ़ जाएगा. सो दीज आर द इंपॉर्टेंट थिंग्स टू नोट इन द पैरेलल प्लेट कैपेसिटर. अब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट और एक इंटरेस्टिंग चीज देखते हैं इसमें. So, whatever formulas which we have got till now,
वो हम पहले नोट कर लेते हैं कि we have worked from here C is equals to Q by V and we also know now that for the parallel plate capacitor the capacitance is epsilon not A by D. ये है for parallel plate capacitor. Now मान लो कि हमारे पास एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है और उसे मैंने एक बैटरी से कनेक्ट किया है ताकि वो चार्ज हो जाए. इस बैटरी के पोटेंशियल है V. सो दिस इज हैविंग अ पॉजिटिव चार्ज, दिस इज हैविंग अ नेगेटिव चार्ज. एंड अब मैं क्या करता हूँ कि पहले मान लो इसके बीच का डिस्टेंस है d और हर एक प्लेट का एरिया है a. नाउ लेट अस से व्हाट इफ इफ d इज इंक्रीज. अगर मैं d को बढ़ा रहा हूँ, d कैपेसिटर इज ऑलरेडी कनेक्टेड टू द बैटरी, फिर भी मैं दो प्लेट के बीच का डिस्टेंस बढ़ा रहा हूँ, तो माय क्वेश्चन इज व्हाट विल हैपन टू दीस थिंग्स. वन इज द charge Q, then the potential V, then the electric field E and capacitance. The चार चीजों के ऊपर क्या असर पड़ेगा, बढ़ेगा घटेगा सेम रहेगा वो बताना है. तो हमें ये देखना है कि सबसे ऑब्वियस चीज क्या है. सबसे ऑब्वियस चीज ये है कि हम D को इंक्रीज कर रहे हैं. D को इंक्रीज यानी कि इंक्रीज इन द डिस्टेंस D. तो what we know already from the फॉर्मूला ऑफ कैपेसिटेंस पैरेलल प्लेट कि अगर हम डी को बढ़ाते हैं तो कैपेसिटेंस कम होने ही वाला है. सो क्लियरली डी को बढ़ाने पर कैपेसिटेंस विल गो डाउन. नाउ दूसरी फॉर्मूलास के ऊपर से हम लोग डिसाइड कर सकते हैं कि बाकी सारी चीजों पे क्या असर पड़ेगा. सो लेट अस टेक दी अदर फॉर्मूला. अब ई की बात करें अगर हम, ई इज सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो यहाँ पर ई के ऊपर कोई फर्क पड़ने वाला है या नहीं पड़ने वाला है वो हमें सोचना है. तो सिग्मा यानी कि सरफेस चार्ज डेंसिटी क्या वो चेंज हो रही है. सरफेस चार्ज डेंसिटी इज चार्ज इनटू एरिया एंड यू नो द चार्ज मे चेंज. सो ई का हमें पता नहीं वो चेंज हो भी सकता. तो फिर क्या है, तो कौन सी फॉर्मूला यूज करें जिससे हमें पता चल जाए. ओके सो व्हाट वी डू इज थिंक अबाउट द अदर ऑब्वियस. यहां पर बैटरी पहले से ही कनेक्टेड है और क्योंकि बैटरी पहले से ही कनेक्टेड है, मतलब अभी हमने बैटरी निकाली नहीं है, सो क्लियरली दैट इज वेरी ऑब्वियस दैट द वोल्टेज बिटवीन द टू प्लेट्स विल रिमेन ही सेम. वो चेंज नहीं हो सकता क्योंकि अगर सपोज मैंने 50 वोल्ट्स दिया है तो यहाँ पे 60 का हो नहीं सकता, 40 भी हो नहीं सकता. इट्स द ओनली कैपेसिटर विच इज देयर. सो क्लियरली द वोल्टेज विल रिमेन सेम. तो यहाँ पे लिख देता हूँ वोल्टेज रिमेन सेम. ओके नाउ लेट अस टॉक अबाउट द अदर टू थिंग्स विच आर देयर. So we know that V is equals to E into D. अब हमें ये पता है कि D तो हम increase कर रहे हैं और voltage जो है वो same रह रहा है. Clearly अगर हम D को change कर रहे हैं voltage same रह रहा है तो E को कम होना ही पड़ेगा, वरना ये multiplication same नहीं रहेगा. So it is very clear now that E has to go down. And then finally we can use the formula C is equals to Q upon V to find out whether the charge is changing or not. यहाँ पे capacitance जो है वो कम हो रहा है क्योंकि हम D को बढ़ा रहे हैं और potential जो है वो same रह रहा है. तो अगर एक C कम हो रहा है potential same रह रहा है, it is very obvious that the charge has to go down and so the charge also decreases in this particular case. अब हम ये केस देखते हैं कि अगर अगेन आई हैव द पैरेलल प्लेट कैपेसिटर एंड दे आर हैविंग अ चार्ज ओवर हियर Q एंड माइनस Q. दिस टाइम आफ्टर चार्ज
is increased. D को वापस से increase करते हैं, ये remove करने के बाद. और आप देखते हैं कि ये charge is U, V, E और C के ऊपर क्या फर्क पड़ता है. तो सबसे important पहला जो कि हमें पता ही है, जो obvious चीज है वो देखेंगे. Obvious चीज ये है कि हम D को बढ़ा रहे हैं, E को increase कर रहे हैं. तो according to the formula which we have, the capacitance must go down. तो यहाँ पर capacitance जो है वो decrease हो जाएगा. अब दूसरी चीजों की बात करते हैं कि बाकी चीजों पे क्या असर पड़ेगा. तो ओके, नाउ इफ यू वांट टू फाइंड आउट वी और ई, तो हमारे पास वी और ई के रिलेशन में एक ये फार्मूला है, एक ये फार्मूला है. सो वी कैन यूज दोस फार्मूलास. इवन सी इज इक्वल्स टू क्यू अपॉन वी इज आल्सो वन ऑफ द फार्मूलास. बट द प्रॉब्लम व्हिच वी हैव ओवर हियर इज दैट ई का भी पता नहीं, वी का भी पता नहीं, तो ये यूज नहीं कर सकते हैं. चार्ज का भी पता नहीं, तो ये यूज नहीं कर सकते हैं और ये भी नहीं कर सकते. जो ऑब्वियस चीज है वो देखेंगे. सबसे ऑब्वियस चीज यहाँ पर ये है अबाउट द चार्ज, क्योंकि हमने बैटरी को निकाल दिया, बैटरी है ही नहीं अभी. तो क्लियरली द चार्ज इज ट्रैप्ड नाउ, ट्रैप यानी फंस गया है चार्ज. अब चार्ज जा नहीं सकता, क्योंकि बैटरी चार्ज को या तो ले सकती थी या फिर बैटरी चार्ज को दे सकती थी, पर यहाँ तो बैटरी ही नहीं है. सो क्लियरली the charge is trapped, and so it's very obvious that the charge remains same. And now we can simply use the formula C is equal to Q by V to know what happens to the potential. The capacitance is going down, capacitance कम हो रहा है, charge same रहता है. So it's obvious that the capacitance कम हो रहा है, charge same हो रहा है, तो potential को बढ़ना पड़ेगा, वरना ये ratio ठीक नहीं रहेगा. So clearly potential has to increase over here. And finally, if you want to know now about the electric field, so we can use the formula again, V is equal to E into D. और यहाँ पर हमें पता है कि D increase हो रहा है, even potential is increasing, so the E field must remain the same. और in the other way, you can also use the formula E is equal to sigma upon epsilon naught, and sigma is charge into charge upon area, and as you know, the charge is not changing, the area is not changing, epsilon naught is not changing, so E also remains the same. So ये जो सारी चीजें हैं बहुत intuitive नहीं हैं, इसको रख पता नहीं चले. We have to think about it and then we will come to know what is the correct answer.